कोई नहीं था, लेकिन इस बार साफ आवाज आई, यहाँ से चले जाओ। मेरे रोंगटे खड़े हो गए, सांसें तेज हो गई, दिल जोर जोर से धड़कने लगा। मैंने भागना शुरू किया, पर सुरंग लंबी थी और ऐसा लग रहा था जैसे कोई मेरे पीछे भाग रहा हो। आखिरकार मैं बाहर निकल आया, पर बाहर